वेलकम टू सोहेल मोटर्स। आज एक स्कोडा रैपिड में काम कर रहे हैं दोस्तों। इसका इंजेक्टर रिप्लेस किया है हमने। इसमें थोड़ा सा नॉकिंग आ रहा है, आपको दिखाते हैं। इसमें एक इंजेक्टर चेंज किया है दोस्तों। थोड़ा सा नॉकिंग है दोस्तों। इसके लिए हमको एक प्रोसेस करना पड़ता है। इंजेक्टर मिनिमम डेविएशन का एक प्रोसेस करना पड़ता है दोस्तों। इसके बारे में आज एक वीडियो ये बना रहे हैं। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले दोस्तों स्कोडा के सॉफ्टवेयर में जाना है। डीएलसी हमने हुकअप कर लिया है। सिस्टम सिलेक्शन, इंजन इलेक्ट्रॉनिक्स, एक्सेस परमिशन में जाना है। ये लॉगिन कर लेना दोस्तों। बेसिक सेटिंग्स, अडाप्टिंग इंजेक्टर मिनिमम डेविएशन क्वांटिटी दोस्तों सेलेक्ट कर लेना है। ओके, ये बेसिक सेटिंग्स नॉट रनिंग है, इसे एडजस्ट करना है। ये वाला ऑप्शन सेलेक्ट कर लेना दोस्तों। अभी नॉट रनिंग है, एडजस्ट दबाना है। अभी गाड़ी स्टार्ट कर लेंगे। अभी रनिंग दिखा रहा है दोस्तों। अभी हमको वहाँ दिखा रहा हूँ मैं, क्लच पेडल, क्लच दबाना है, ब्रेक दबाना है। अभी ब्रेक क्लच छोड़ के फुल एक्सीलेटर दबाना है। अभी छोड़ देना है। ये प्रोसेस अभी स्टार्ट हो गया दोस्तों। ये अपने आप गाड़ी रेस होने लगती है। ये रनिंग में है, ये अपने आप होने लगती है दोस्तों। इसका पोस्ट और प्री इंजेक्शन जो होता है वो ऑटोमेटिकली ये प्रोसेस से सेट होता है दोस्तों। इसके लिए हमको कुछ भी ऑन नहीं करना है दोस्तों। इधर लाइट वगैरह एसी गीसी पूरा बंद कर देना है। ये कॉइल लाइट भी ब्लिंक करने लगती है ये प्रोसेस में। दूसरा कुछ भी ऑन करना नहीं है दोस्तों। एक 10 to 15 या 20 मिनट्स में ये प्रोसेस कंप्लीट होता है। थोड़ी देर मैं ये वीडियो पास करता हूँ, बाद में आपको दिखाता हूँ। पाँच मिनट हो चुके हैं दोस्तों, ये प्रोसेस स्टार्ट हुए। ऑयल लाइट ब्लिंक कर रही है अभी भी।
जब ये प्रोसेस ख़त्म हो जाएगा तो ये कॉइल लाइट ब्लिंक करना बंद कर देगी दोस्तों। अभी 10 मिनट हो चुके हैं दोस्तों। ठीक 10 मिनट में इसका प्रोसेस ख़त्म हो गया है। साउंड बिल्कुल नॉर्मल कंडीशन में आ गया दोस्तों, कुछ भी नॉक नहीं कर रही है। आप देख सकते हैं साउंड बिल्कुल स्मूथ है। कार में आपको लेके चलते हैं। ये देखिए कॉइल लाइट भी बिल्कुल बंद हो चुका है, आरपीएम ठीक है। ये देखिए फिनिश्ड टाइम आउट। अब हमको इसको स्टॉप कर देंगे, बैक ले लेंगे, बैक लेके एग्ज़िट कर लेंगे। अभी ऑफ़ करते हैं, अभी स्टार्ट करते हैं। ये देखिए दोस्तों आरपीएम बिल्कुल स्टेबल है। इंजन भी बिल्कुल स्मूथ है दोस्तों। ये प्रोसेस के बाद आशा करते हैं कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आया तो शेयर, सब्सक्राइब और लाइक करना मत भूलिए दोस्तों। थैंक यू फॉर वॉचिंग सोहेल मोटर्स। थैंक यू।